कैसे हो आप सब? आई होप यू आर वेल। सो आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है गाइस, बिकॉज आज हम बात करने वाले हैं कटिंग प्लस ब्लो ड्राई के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें निकालना है सेक्शन, और आपके जो सेक्शन है वो नीट एंड क्लीन होने चाहिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्रिएट करेंगे हमारी गाइडलाइन। आफ्टर दैट वी आर स्टार्टिंग द हेयर कट। Guys, we don't use the 1 degree in this haircut because हमारा जो client है वो चाहता है bounce look in the front। उनका जो front है वो बिल्कुल ही flat है, so we are using the different types of degree, for example 90, 130 as well as 180। You always work on the small sections, don't forget it। जितना हम स्मॉल सेक्शन के साथ वर्क करेंगे हमारा जो हेयर कट है वो उतना ही अच्छा होगा। हमारा जो लोअर क्राउन एरिया है उसके पार्ट को हम 90 डिग्री पे कट करेंगे। सो वॉच इट कि हम कैसे डिग्री के एंगल को कैसे हम कॉम्ब की हेल्प से माप सकते हैं। अब हम हेयर को एक साथ उठाएंगे और रीचेक करेंगे। और एक बात, जब आप राइट साइड वर्क करोगे तो आपको लेफ़्ट साइड खड़े होना है, और अगर आप लेफ़्ट साइड वर्क कर रहे हो तो आपको राइट साइड पे खड़े होना है। अब हम फ्रंट की गाइडलाइन क्रिएट करेंगे एंड इसका जो कट है वो हम नोज लेवल पे करेंगे। अब इसे स्लाइड करते हुए कट करेंगे।
कंप्लीट हो चुका है। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा ब्लो ड्राई। तो उसके लिए हमें जो करना पड़ेगा, पहले हम रिपीट सेक्शनिंग करेंगे, आगे हम करेंगे ब्लो ड्राई। आफ्टर सेक्शनिंग अब हम हमारे हेयर को प्रोटेक्टिंग के लिए यूज़ करेंगे सीरम एंड हेयर मूस।